हे गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो बहुत दिनों के बाद मैं ये व्लॉग शूट कर रहा हूँ और ये व्लॉग मेरी न्यू कार्स पे है, जो कि मैंने बहुत तरह की कार्स लाया हूँ, जो कि आपको आगे के वीडियो में दिखने मिलेगा। और मैंने एकदम एंड में एक बहुत अच्छी कार लाया हूँ, तो वो देखना मत मिस करना। तो चलो मैं आपको मेरी पहली कार बताता हूँ। ये है लेगो की कार, जो मैंने बनाया हो खुद से। मुझे एक सेट मिला था लेगो का, उसमें से ये सब बनाना था। अब इसके अंदर देखो, ये जो कांच है ये ऐसी निकलती है, फिर है ना इसके डोर्स भी ओपनेबल है। ये देखो, ऐसा ऐसा। और इसके अंदर के हर एक पार्ट लेगो से बने हुए हैं। ये जो टायर देख रहे हो, टायर, इसके अंदर का भी पार्ट वो लेगो से बनाया हूँ मैंने। इसका जो इंजन है ना, इसका ये रियल का एक इंजन भी है जो इसके अंदर है। अब इसमें देखो स्टेयरिंग व्हील भी दी है, स्टेयरिंग व्हील। और ये जो स्पॉइलर है ना, अब इसको कंट्रोल भी कर सकते हो, नीचे ऊपर ऐसा। तो फिर मैं अभी दूसरी कार की तरफ बढ़ता हूँ। इसमें कुछ ज़्यादा तो है नहीं तो बता सकूँ, तो इसको साइड में रखते हैं और दूसरी गाड़ी पे जाता हूँ। तो दूसरी गाड़ी है ये मेरी मस्टैंग की शेल्बी। तो ये ब्लैक कलर में, इसके पीछे इसके ऊपर है ना प्रिंट आता है ना, जेब्रा प्रिंट, मैंने वैसा किया हुआ। इसके देखो, इसके 4 डोर्स ओपनेबल है। तो पहला डोर इसका इंजन का है, जो इसके अंदर रहता है। फिर ये जो सेकंड डोर, इसमें लाइट दोनों तरीके के, साउंड भी है इसमें। अब देखो, और इसमें जो डिटेलिंग है ना, इसके अंदर भी जो स्टेयरिंग व्हील है ना, उस पे इसका जो लोगो है ना, ये देखो, ये वाला लोगो शेल्बी का, जो रियल मस्टैंग का रहता है, स्नेक वाला, वो भी लगा हुआ है। मैं आपको बताता हूँ, ये देखो, ये वाला। फिर इसके पीछे की भी जो डेक है वो भी खुलती है, देखो कुछ ऐसा। इसके पीछे भी इंजन है। फिर इसका देखो, नॉर्मल कार्स में कैसा होता है कि पीछे साइलेंसर्स रहते हैं। अब इसमें देखो, साइड में एग्जॉस्ट है, साइड में दोनों तरफ। और इसकी लाइट देखो कैसी यूनिक है यहाँ पर। मैं इसको दोनों को प्ले करूँगा, ये देखो। फिर ये आ गया पीछे वाली लाइट। ये देखने में भी एक डेंजर लुक देती है। और इसके रिम देखो कितने क्लासिक है, इसको बोल सकते कि ये एक क्लासिक कार है। फिर मैं जाता हूँ पोर्शे के तरफ। ये मैंने मिडनाइट कलर में लिया हूँ। देखो इसके कलर चेंज होएगा हर एक एंगल में। तो इसके भी 4 डोर्स ओपनेबल है। तो मैं पहला वाला डोर ओपन करके बता देता हूँ। ये देखो, इसके आगे इंजन है। फिर ये वाला, अब इसमें भी लाइट्स है और साउंड भी है। इसके अंदर ज़्यादा डिटेलिंग नहीं है, लेकिन हाँ, ये पोर्शे की GT3 RS है। फिर इसके 4 डोर्स ओपनेबल है। और इसका एग्जॉस्ट देखो, 2 एग्जॉस्ट है एक एक जगह पर। फिर इसके रिम्स में ना, वो जो ब्रेक रहते हैं वो रेड कलर के किए हुए, जो दिखने में भी आ रहे हैं। ठीक है। फिर ये हो गई, इतनी सारी कार कलेक्शन मेरी हो गई। अभी अभी सबसे अच्छी कार बताता हूँ मेरी कौन सी है। वो है ये भी मस्टैंग की है, लेकिन ये GT है, तो ये अलग मस्टैंग है। फिर इसके इसके भी 4 डोर्स ओपनेबल है। अब देखो इसमें कैसा है, इसमें आगे इंजन है। फिर इसके 2 डोर ओपनेबल है। ये देखो, ये देखो, इसमें भी बहुत अच्छी तरीके से डिटेलिंग की गई है। ये देखो, अब इसके आगे का लुक देखो एक बार। फिर ये जो कंपनी इसको जो बनाई है कार ने, सब कंपनी जो भी कार मेरी बन चुकी है, वो शेजी कंपनी की है। और इसकी जो क्वालिटी है ना, बहुत अच्छी है। अब देखो इसके जो रिम्स है, बाकी इससे बहुत ही अलग है, बहुत ही अलग। इसके ना सिल्वर कलर्ड है, सिल्वर कलर। बाकी सब में देखो एकदम ब्लैक रेड कलर के, इसमें सिल्वर कलर के। और इसमें जो एग्जॉस्ट सिस्टम है वो 4 एग्जॉस्ट है, एक जगह पे 2 एग्जॉस्ट है। और इसमें जो स्पॉइलर है ना, एकदम नीचे बेंड हुआ है, नीचे बेंड। और इसमें जैसे कि रियल मस्टैंग की जो लाइट्स रहती है ना, पीछे 3 जो बैकलाइट बोलते हैं, इसमें भी सेम तरीके की बैकलाइट दी गई है। ठीक है। और फिर दूसरी कार की तरफ बढ़ते हैं, जिसका नाम है मसराती। अब मसराती में 4 डोर्स ओपनेबल है। अब ये पहला वाला है, इसके आगे डेक है, मतलब इसके आगे तुम अपना सामान रख सकते हो, वैसा कुछ गाड़ी का है। फिर इसके 2 डोर्स ओपनेबल है। ये देखो, एकदम रियल मसराती के जैसा। और फिर पीछे इसका इंजन है, जो मेन इंजन आता है ना, वो। ये देखो, इसका आगे से लुक कुछ ऐसा आता है। और इसमें देखो मसराती का लोगो भी है।
आगे और पीछे भी। अब इसमें देखो रिम्स कैसे एकदम ब्लैक है, जैसे मैंने पोर्शे में बताया था। फिर अभी दूसरी गाड़ी की तरफ बढ़ते हैं। ये एक गाड़ी फोर्ड कंपनी की है, जो ये भी एकदम, इसके रिम्स देखो एक बार, इसके रिम्स ये एकदम अलग तरीके के रिम्स है। और फिर इसके बस एक ही 3 डोर्स ओपनेबल मैं बताता हूँ। इसमें लाइट्स आती है देखो, आगे और पीछे भी। अब ये डोर्स ओपनेबल है, दोनों डोर्स ओपनेबल है देखो ऐसा। फिर इसके पीछे इंजन है, जैसा मैंने मसराती में बोला था। ये देखो, ये कुछ ऐसा लुक देती है आगे से और पीछे से। और पीछे आप अगर एग्जॉस्ट देखोगे ना, नॉर्मल एग्जॉस्ट यहाँ होते नीचे एकदम, और इसके एग्जॉस्ट है यहाँ। और इसका स्पॉइलर देखो, सबसे बड़ा स्पॉइलर इसका है, फोर्ड की इको बूस्ट है। ठीक है, फिर मैं जाता हूँ डॉज चैलेंजर पे, डॉज चार्जर या डॉज चैलेंजर। अब इसका इंजन देखो एक बार, ये मैंने रेड कलर में लिया, लोग ऑब्वियसली ब्लैक कलर में रहते हैं। इसका इसके रिम्स देखो एक बार, इसका डिज़ाइन देखो, ये देखो। इसकी जो डिटेलिंग है ना, इसकी जैसी कोई डिटेलिंग नहीं है देखो, एकदम रियल कार जैसी आती है ना वैसी डिटेलिंग है। मैंने फास्ट एंड फ्यूरियस देखा था, उसमें ना यही गाड़ी आती है जो विन डीजल चलाता है, या उसमें माना जाता है उसको डॉम। तो ये देखो, इतना इसके भी 4 डोर्स ओपनेबल है और उसमें साउंड लाइट दोनों आता है। ये देखो कुछ ऐसा वीडियो है, ऐसा है गाड़ी का। ये तो इसको साइड में रखता हूँ और अभी जाता हूँ शेरवलेट की में। शेरवलेट में भी इसके 3 डोर्स ओपनेबल है, इसमें लाइट्स भी है देखो। अगर इसको ध्यान से देखेंगे ना, इसके अंदर ब्लैक लगती है सामने से। फिर ये गाड़ी के बाजू में देखो अंदर, इसका सेकंड डोर, ये पीछे का। ठीक है, अब मैं इसके आगे के दोनों टायर दबाता हूँ, देखो लाइट कैसे शुरू होगी। ये देखो कुछ ऐसा। और इसका रिम देखो एक बार, एकदम ब्लैक कलर, सिंपल ब्लैक मैट कलर है पूरे गाड़ी में। और इसमें देखो एकदम छोटा सा ना ट्रांसफार्मर का लोगो है, एकदम छोटा सा। ये देखो छोटा सा ट्रांसफार्मर का लोगो। और ये गाड़ी ट्रांसफार्मर में भी यूज़ हो चुकी है। इसका येलो कलर में माना जाएगा, वो जो बम्बल भी रहता है वो मुझे बराबर पता है, बम्बल भी का कलर येलो में था। तो फिर मैं दूसरी गाड़ी की तरफ आता हूँ। ये है BMW की M8 कॉम्पिटिशन। फिर इसमें भी 4 डोर्स ओपनेबल है, मैं आपको बता देता हूँ। ये देखो, इसमें भी लाइट साउंड दोनों है। ये देखो, और इसमें ना शॉकअप्स है, ये देखो ध्यान से देखना। ये देखो दोनों शॉकअप्स, हर एक टायर में इसके शॉकअप्स है। ये देखो, और इसके 4 एग्जॉस्ट है जैसे कि नीचे दिए गए। और इसका जो शेप है, बॉडी शेप, ये देखो। और इसका जो स्पॉइलर है ना, बहुत बड़ा, पिछली कार से भी बहुत बड़ा स्पॉइलर है। और इसके रिम्स देखो, इसमें ना रेड कलर और ग्रीन कलर के रिम्स देख सकते हैं हम लोग। और इसके आगे का लुक कुछ ऐसा है, ये देखो ऐसा। तो ठीक है, इसको दूसरी तरफ रखते हैं और हम लोग जाते हैं मेरी दूसरी। और ये मेरी सबसे फेवरेट कार है, फरारी की SF90। ठीक है, फिर मैं आपको सब इसके 4 डोर्स ओपनेबल है, मैं वो भी बता देता हूँ। ये देखो कुछ ऐसा 4 डोर्स ओपनेबल। इसकी जो डिटेलिंग अंदर तक की हुई है देखो, अंदर तक की हुई है। कैसे उसके अंदर देखो छोटे छोटे स्ट्राइप्स है जो एक रियल कार की तरफ इशारा करते हैं। फिर मैं सारे डोर्स ओपन करके बता देता हूँ। और इसमें इंजन आगे नहीं पीछे है मेरे। ये देखो, इसका इंजन यहाँ है, यहाँ नहीं है आगे। तो ये पूरी गाड़ी है और इसके अंदर भी लाइट्स का सिस्टम है और साउंड का सिस्टम है। देखो कुछ ऐसा है। फिर इसमें जो एग्जॉस्ट है ना, इसमें बस 2 ही, क्योंकि ये इसमें चलती है F1 के ट्रैक्स पे। ये देखो कुछ ऐसा उसका एग्जॉस्ट सिस्टम है। ठीक है, फिर ये देखो इसके आगे भी इसका वो रहता है, इसका फॉग लाइट है नीचे, एकदम ध्यान से देखना पड़ेगा, वहाँ पर फॉग लाइट मिलेगी आपको।
तो ये सब गाड़ियों को फिर मैं आपको सरप्राइज की बात बताता हूँ जो मैं बताने वाला था। और सबसे मेरी अभी तक बड़ी गाड़ी है, ये 1.18 स्केल की बुगाटी चिरॉन स्पोर्ट है। अब इसमें मैं पूरा आपको बता देता हूँ खोल के। ये पूरा एक रियल कार है, रियल कार में आती है ना डाइकास्ट रियल कार वैसी। मैं आपको है ना इसकी लाइट ऑन करके बताता हूँ। इसकी लाइट नहीं है, इसकी लाइट्स नहीं है, तो बस इसका इंजन पीछे की तरफ है। फिर इसके जो हैंडल इसका जो हैंडल है ना, इस पे बुगाटी की वो साइन लगी है देखो। और फिर इसके फोर डोर्स ओपनेबल है जैसा देख सकते हैं। और आगे की तरफ इसके डेक है, जहाँ पर आप स्टोर रख सकते हैं ना वो। तो इसके डोर्स ओपन क्लोज हो गए। फिर इसमें ना ये ऑप्शन है हमको टायर रोटेट करने का, ये देखो। और इसमें भी शॉकअप्स है, ये देखो, ठीक है। और इसमें जो चीज़ है ना, ये देखो, एकदम ध्यान से देखना है, इसमें ना मिरर भी रोटेट करते हैं एकदम अच्छे से मिरर। बस इतनी मेरी कार कलेक्शन आपके साथ शेयर करनी थी। अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग।